हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले सैमसंग की ऑल फ़ोन की साउंड सेटिंग के बारे में, जिसमें आप क्वालिटी और इफ़ेक्ट को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है, स्क्रॉल करके ऊपर जाना है, फिर साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट में जाना है, फिर आपके इक्वलाइजर में जाके नॉर्मली इसमें से आपको जो पसंद है उसमें से, जैसे कि मैं क्लासिक कर लेता हूँ। और एडेप्टेड साउंड में जाके आप इसकी फ्रिक्वेंसी को बढ़ा या घटा सकते हैं, जैसे कि अंडर 30 ईयर ओल्ड में कर देता हूँ। आप कोई भी कर सकते हैं।